लाइव सिटीज के एस्ट्रो चैनल में आपका स्वागत है। भारतीय समाज में कई मान्यताएं प्राचीन समय से चली आ रही हैं। हमारे समाज में छींक को शकुन अपशकुन से जोड़कर देखा जाता है। घर से निकलते समय अगर छींक आ जाए तो अपशकुन माना जाता है। अक्सर हम छींक सुनकर अपने काम रोक देते हैं, कुछ देर इंतजार करते हैं और फिर पानी पीकर काम शुरू करते हैं। छींक से जुड़ी ऐसी अनेक मान्यताएं हमारे समाज में प्रचलित हैं। छींक का आना एक ऐसी क्रिया है जिस पर आपका कोई जोर नहीं है। यह कभी भी और कहीं भी आ सकती है। लेकिन क्या आपको पता है कि छींक केवल अशुभ ही नहीं बल्कि शुभ भी होती है। आज हम आपको बताएंगे छींक का आना कब शुभ होता है। शकुन शास्त्र के अनुसार काम पर जाते समय यदि कोई पीछे से छींक दे तो काम अवश्य पूरा होता है। नए वस्त्र पहनते समय कोई छींके तो यह दुगनी खुशी मिलने का संकेत है। इसका अर्थ होता है कि शीघ्र ही आपको नए वस्त्र फिर से मिलने वाले हैं। अशुभ प्राकृतिक संकेत को देखते समय छींक आ जाए तो इससे भी दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं। शुभ कार्य करते समय छींक आने पर कार्य में बाधा आती है, पर अगर उस समय 2 बार छींके आ जाए तो इससे कार्य अच्छे से संपन्न होता है। यदि कोई मरीज दवा ले रहा हो और छींक आ जाए तो वह शीघ्र ही ठीक हो जाता है। अगर कोई वस्तु खरीदते समय छींक आ जाए तो वह वस्तु सौभाग्यशाली सिद्ध होती है। व्यापार आरंभ करने के पहले छींक का आना व्यापार में सफलता मिलने के लक्षण हैं। अगर बीमार आदमी दवा ले रहा है और उसी समय छींक सुनाई दे तो इसका अर्थ है कि वो जल्द ही ठीक हो जाएंगे। तिजोरी में धन रखते समय अगर छींक आ जाए तो समझना चाहिए कि यह धन काफी समय तक सुरक्षित रहने वाला है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार सप्ताह के दिनों के हिसाब से भी छींक के शुभ और अशुभ होने के संकेत होते हैं। सोमवार के दिन पूर्व दिशा में जाते हुए छींक हो तो शुभ, पश्चिम में लाभ और उत्तर में अच्छे व्यक्ति से मुलाकात तथा दक्षिण दिशा में जाते समय छींक आए तो शारीरिक दुर्घटना का योग होता है। मंगलवार को पूर्व दिशा में जाते समय छींक हो तो शुभ, पश्चिम दिशा में घातक, उत्तर तथा दक्षिण दिशा में जाते समय छींक को अति शुभ कारक माना जाता है। बुधवार के दिन पूर्व दिशा में जाते समय अगर छींक हो तो हानि, पश्चिम में कलह, उत्तर में सज्जन से भेंट तथा दक्षिण में जाते समय छींक का होना शुभ माना गया है। बृहस्पतिवार के दिन पूर्व दिशा में जाते समय छींक हो तो शत्रु का परास्त होना, शत्रु पर विजय की प्राप्ति, पश्चिम में अशुभ, उत्तर में धन की हानि और दक्षिण दिशा में जाते समय छींक आने का अर्थ होता है कार्य की सिद्धि में विलंब होना। शुक्रवार के दिन पूर्व दिशा में जाते समय छींक का आना शुभ एवं लाभ का प्रतीक होता है। पश्चिम में लाभ, उत्तर में धन का नाश तथा दक्षिण दिशा में छींक शुभ माना जाता है। शनिवार के दिन पूर्व दिशा में जाते समय छींक आए तो धन हानि, कार्य समापन में विलंब, पश्चिम दिशा में हानि, उत्तर तथा दक्षिण दिशा में जाते समय छींक आ जाए तो यह अति शुभ होता है। बिगड़े काम बन सकते हैं। अगर रविवार के दिन पूर्व दिशा में जाते समय छींक हो तो लाभदायक, पश्चिम तथा दक्षिण दिशा में शुभ और उत्तर में लाभ देने वाला एवं अत्यंत शुभ माना जाता है। तो अगली बार जब भी आपको छींक आए तो परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि छींकना हमेशा अशुभ नहीं होता। उम्मीद है आपको ये जानकारियाँ पसंद आई होंगी। कुछ ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए हमारा चैनल देखते रहें और इसे लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।